अब तो नमक डालना भूल गई, रुको मैं देता हूँ। अरे बाप रे, ये क्या किया तूने? हाँ दीदी गलती हो गई, 5 मिनट में अभी ठीक कर देता हूँ। ये लो हो गया, टेस्ट करके देखो दीदी कैसा है। पागल लड़की, मैं कितना मेहनत से बनाया था, तूने मेरा सब्जी खराब कर दिया। आज तो तेरा सिर फोड़ दूंगा। कहाँ है डंडा? अरे बाप रे, भागो भागो दीदी, अब तो मेरे पीछे पड़ गई। हाँ मैं भी देखती हूँ यहाँ कैसे आते हो। आओ ना आओ, चिंकी इसका बदला जरूर लूंगा। हाँ दीदी मैं भी देखता हूँ कैसे लेते हो। अरे